हेलो फ्रेंड्स, वेलकम ओवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो बहुत खास है। आज हम करने जा रहे हैं बेस बैरल BB-22 वर्सेस इन्फिनिटी हार्डरॉक 210 के बीच में बैटल ग्राउंड। जैसा कि दोस्तों आप सबकी बहुत ज्यादा डिमांड आ रही थी कि यार इन दोनों के बीच में बैटल ग्राउंड करिए एंड बताइए कि यार इन दोनों में से कौन सा बेस्ट है। सो फाइनली आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगी तो जरूर से एक लाइक कर दीजिएगा। अगर आप हमें फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सोच क्या रहे यार, जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जैसा कि दोस्तों आप सबको पता है, हम समटाइम्स वीडियो हो या बैटल ग्राउंड वीडियो, हम डिटेल पे स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में बात नहीं करते। सो मैं दोनों मॉडल्स की अनबॉक्सिंग वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाकर देख लीजिएगा। दोस्तों अभी बेस बैरल BB-22 का करंट प्राइस चल रहा है 4000 रुपीज एंड इन्फिनिटी हार्डरॉक 10 का करंट प्राइस चल रहा है 4999 रुपीज। अगर दोस्तों आपको इन दोनों मॉडल्स में से कोई सा भी मॉडल परचेज करना होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में दोनों मॉडल्स के परचेज लिंक दे दूंगा, आप जाकर परचेज कर लीजिएगा। सो यार वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपने बैटल ग्राउंड को स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स बिगिन। राउंड 1। हल्का हल्का सुरूर है, ये तेरी नजर का कसूर है। हल्का हल्का सुरूर है, ये तेरी नजर का कसूर है। ऐसा कर कमाल कि तेरा हो जाऊं, ओ कुछ ऐसा कर कमाल कि तेरा हो जाऊं, ऐसा कर कमाल कि तेरा हो जाऊं, ओ कुछ ऐसा कर कमाल कि तेरा हो जाऊं। ख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए, ख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए। राउंड 2। Round 3. Round 4.
कैसी लगी आपको दोनों मॉडल्स की साउंड क्वालिटी बताएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। आई थिंक यार अब आपको पता लग गया होगा कि इन दोनों में से बेस्ट कौन सा है। सो मुझे जरूर से कमेंट करके बताएगा कि आपको इन दोनों मॉडल्स में से कौन सा बेस्ट लगा। चलिए अब मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर देता हूं। सबसे पहले दोस्तों मैं दोनों मॉडल्स के पावर आउटपुट्स के बारे में आपको बता देता हूं। इन्फिनिटी हार्डरॉक 210 का दोस्तों हमें टोटल पावर आउटपुट मिलता है 50 वॉट्स RMS का। एंड अगर हम बात करें बेस बैरल BB-22 की तो दोस्तों इस पर हमें 63 वॉट्स RMS का साउंड आउटपुट मिलता है। सो बेस क्वालिटी के हिसाब से तो यार दोस्तों आप सबको पता लग गया होगा कि बेस बैरल BB-22 की जो बेस क्वालिटी है वो हमें काफी बढ़िया मिल जाती है। इन्फिनिटी हार्डरॉक 210 की भी दोस्तों बेस क्वालिटी अच्छी है। दोस्तों अगर हम कंपेयर करके देखें बेस बैरल BB-22 से तो दोस्तों बेस बैरल BB-22 की जो बेस क्वालिटी लगी हमें थोड़ी सी ज्यादा बेटर लगी। अब अगर दोस्तों बात करें हम लाउडनेस की तो दोस्तों लाउडनेस में भी हमें बेस बैरल BB-22 की जो लाउडनेस थी वो काफी बढ़िया लगी है। एंड मेरे हिसाब से आप सबको भी वो हेडफोन्स में पता लग गई होगी। अब अगर हम बात करें वोकल्स क्वालिटी की, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी की तो दोस्तों यार मेरे हिसाब से यहाँ पे इन्फिनिटी हार्डरॉक 210 की भी जो वोकल्स क्वालिटी है, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी है वो काफी बढ़िया हमें मिल जाती है। बट मैं ऐसा नहीं कहूंगा कि यार बेस बैरल BB-22 की भी जो वोकल्स क्वालिटी है या इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी है वो हमें अच्छी नहीं लगी। दोनों की जो वोकल्स एंड इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी है हमें बराबर की लगी। आप डिसाइड करिएगा दोस्तों कि आपको इन दोनों में से कौन से मॉडल की साउंड क्वालिटी ज्यादा बेटर लगी। मतलब मेरे हिसाब से तो दोस्तों वैल्यू फॉर मनी डील भी बेस बैरल BB-22 है एंड साउंड क्वालिटी के हिसाब से भी बेस बैरल BB-22 है एंड ऊपर से ये 4.1 मल्टीमीडिया स्पीकर है। सो मेरे हिसाब से दोस्तों आपको बेस बैरल BB-22 को परचेस करना चाहिए, वो एक ज्यादा बेटर ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। वैसे आप मुझे बताइएगा कि यार आपको इन दोनों मॉडल्स में से कौन सा बेस्ट लगा कमेंट करके। सो यार आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप हमें फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगर दोस्तों आपको इन दोनों मॉडल्स के साउंड को और डिटेल में जानना है तो जरूर से आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करिए। मैं डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक दे दूंगा। सो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।